नमस्कार साथियों, आज मैं आपको सांस रोग के बारे में बताऊंगा, अस्थमा के बारे में बताऊंगा, फेफड़े के रोग के बारे में बताऊंगा कि किस अवस्थाओं में किस ग्रह की वजह से जातक के सांस का रोग हो जाता है, अस्थमा हो जाता है, फेफड़ों का रोग हो जाता है। साथियों, जैसा आप जानते हैं कि बृहस्पति जो है ऑक्सीजन का स्थायी कारक है। बृहस्पति ऑक्सीजन का स्थायी कारक है। बृहस्पति से हम ऑक्सीजन का स्थायी कारक देखते हैं। इसलिए जब भी बृहस्पति राहु से साथ होता है तो बृहस्पति की ऑक्सीजन में राहु का धुआं, क्योंकि राहु जो है वो धुआं का कारक है, धुआं ऑक्सीजन में मिलने से अस्थमा हो जाता है, जातक के सांस का रोग हो जाता है, फेफड़ों का रोग हो जाता है। राहु जो है वो आदमी की मुख्य रूप से सोच का भी कारक है। आदमी की क्या सोचता है, कैसा सोचता है, आदमी की सोच का कारक राहु को माना गया है। इसी तरह राहु धुआं का कारक है। जब ऑक्सीजन बृहस्पति के अंदर राहु का धुआं मिल जाता है तो जातक के अस्थमा रोग हो जाता है। अर्थात बृहस्पति और राहु दोनों एक स्थान पर बैठे हों तो जातक के अस्थमा हो जाता है, जातक के परिवार में किसी के अस्थमा पाया जाता है या जातक के कुटुंब में किसी के अस्थमा पाया जाता है। ये तीनों अवस्थाओं में अस्थमा पाया जाता है। जातक के स्वयं के हो सकता है या जातक के परिवार में किसी का अस्थमा पाया जाएगा या जातक के कुटुंब में किसी के अस्थमा पाया जाएगा। जब जातक की कुंडली के अंदर बृहस्पति और राहु साथ बैठे हों। साथियों, हम बृहस्पति जो है, गुरु जो है ऑक्सीजन का कारक है। सांस व फेफड़ों के संबंधी रोग को हम बृहस्पति के द्वारा देखेंगे। बृहस्पति और राहु, बृहस्पति ऑक्सीजन, राहु धुआं, दोनों मिलकर के जातक के अस्थमा का रोग कर देते हैं, सांस का रोग कर देते हैं, फेफड़ों का रोग कर देते हैं। जातक के स्वयं के फेफड़ों का रोग पाया जाता है, अस्थमा पाया जाता है, परिवार में पाया जाता है या उसके कुटुंब के अंदर अस्थमा का रोग पाया जाता है जब जातक की कुंडली में बृहस्पति और राहु साथ साथ बैठे हों। दूसरा है बृहस्पति और बुध। बुध के अंदर भी राहु का प्रभाव पाया जाता है, क्योंकि बुध का रंग हरा है और राहु का रंग है नीला, शनि का रंग है काला। राहु का रंग नीला और बृहस्पति का रंग पीला, दोनों मिलकर के हरा रंग बनते हैं। हरा रंग है बृहस्पति का, अर्थात बुध बनता है। नीला यानी राहु और पीला यानी बृहस्पति, नीला और पीला रंग मिलकर के और दोनों हरा रंग बनता है। दोनों को मिलाएंगे आप तो हरा रंग पाएंगे। हरा रंग बुध का है, अर्थात बृहस्पति और राहु के मिलने से जो है बुध बनता है। बुध में भी राहु का प्रभाव पाया जाता है। इसलिए जब बुध और बृहस्पति दोनों साथ साथ हों तब भी जातक के अस्थमा पाया जाता है या उसके परिवार में अस्थमा पाया जाता है या उसके कुटुंब में किसी के अस्थमा पाया जाता है, क्योंकि बुध में भी राहु का प्रभाव है। राहु है नीला और नीला रंग है राहु का, और शनि का है काला रंग। कई किताबों में, ज्योतिष की कई ग्रंथों में लिखा हुआ है कि शनि का नीला रंग है, जबकि वास्तव में शनि का काला रंग है और राहु का है नीला रंग। और नीला और पीला, जो बृहस्पति का रंग है पीला, दोनों मिलकर के हरा रंग बनते हैं, जो कि हरा रंग बुध का पाया जाता है। बुध ग्रह को हरा रंग कहते हैं हम। इसलिए बुध में राहु का प्रभाव तथा बृहस्पति दोनों का प्रभाव पाया जाता है और दोनों मिलकर के ही राहु और बृहस्पति दोनों मिलकर के बुध बनते हैं। इसलिए जब भी बृहस्पति और बुध साथ साथ हो तब भी जातक के सांस का रोग पाया जाता है, अस्थमा का रोग पाया जाता है, या जातक के परिवार में पाया जाता है या जातक के कुटुंब में किसी के अस्थमा होता है। तब जब जातक की कुंडली में बुध बृहस्पति साथ हो या बृहस्पति राहु साथ साथ हो, तब जातक के उसके परिवार में या उसके कुटुंब में अस्थमा का रोग पाया जाता है। हम अस्थमा जो है वो बृहस्पति से देखेंगे, बृहस्पति और राहु से हम अस्थमा का रोग देखेंगे, फेफड़ों का रोग देखेंगे और सांस का रोग देखेंगे। साथियों, मैंने आपको बताया है कि ऑक्सीजन बृहस्पति के अंदर ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। बृहस्पति ऑक्सीजन का कारक है ज्योतिष के अंदर, और जो है
राहु जो है धुआं है। राहु और बृहस्पति दोनों साथ साथ होने पर, जन्मपत्री में एक जगह बैठने पर जातक के परिवार में, स्वयं के या कुटुंब में अस्थमा रोग पाया जाता है। इसी तरह बुध और बृहस्पति के साथ बैठने पर भी जातक के स्वयं के परिवार में या कुटुंब में अस्थमा रोग पाया जाता है। साथियों, आप मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।